तुम्हारा तो अभी मुँह नहीं खुल रहा था, अभी तो भुट्टे के लिए भुट्टे को देखा और उसके बाद मुँह खोले खाने लग गए। हो क्यों रहे, हम डर थोड़े है। तो ऐसा है, हम पहले पढ़ाते थे तो जिन्नातों को बच्चों को भी पढ़ाया करते थे, एक बैच उनका भी लगता है नीचे। तो फ़िलहाल हमें डर तो लगता नहीं जिन्नातों से, ठीक है। तुम आराम से खाओ, तो इसलिए फ़िक्र की बात नहीं। और हमें लग रहा तुम्हारी कितनी उम्र होगी? अब्दुल समद, बताओ तुम्हारी कितनी उम्र है? अमेठी, अरे सॉरी, तुम वहाँ से आए होगे, दिल्ली से आए थे हैं? उससे पहले कहाँ थे? और तुम्हारी उम्र कितनी थी? बता दो कितनी उम्र थी तुम्हारी? हमने सुना बहुत ज़्यादा होती जिन्नातों की उम्र है, ज़्यादा होती। थूकोगी मेरे ऊपर, फोकोगे तो फोक लो। बता दो, ख़राब है, अच्छे वाले लेके आएंगे। भुट्टे पसंद हैं? ज़्यादा नहीं है, थोड़े बहुत, ठीक ला देंगे। आज असल में ये कल थे ही नहीं कुछ, तो उठा लाए बाजार से जैसे थे, दे दो। कहीं नहीं, हमें तो अच्छे लगते कैसे भी हों। तो ये बताओ, क्या हम कम हैं दिमाग के? क्यों? वजह बताओ ना, बताओ। वीडियो बना रहे इसलिए? क्या और कोई वजह? यानी हम वीडियो नहीं बनाएंगे तो दिमाग के सही होंगे? अच्छा, हमें नहीं मालूम था। इसका जितने लोग वीडियो नहीं बनाते वो दिमाग के सही होते हैं। अच्छा, मुस्कुराने की क्या वजह है? मुस्कुराने की क्या वजह है? मुस्कुरा क्यों रहे? और आँखें क्यों फाड़ लेते हैं? हम डरते थोड़े कोई, कितनी फाड़ लो, डरने वाले वैसे नहीं हैं हम नहीं डरते। अब बताया नहीं, हमारे पास पहले जिन्नातों के बच्चे पढ़ने आते, एक बैच उन्हीं के लगता था, और उन सबसे दोस्ती थी उनके माँ बाप से, तो हमें कोई दिक्कत थोड़ी है। बहुत है मेरे पास। मुँह कैसे मुँह क्यों चुड़ा रहे हो? मुँह चुड़ाना अच्छी बात है क्या? इतनी उम्र हो गई तुम्हारी हैं? मुँह चुड़ाना अच्छी बात है? मुँह चुड़ाना अच्छी बात है। इसे क्यों, इसे मत छू। मोबाइल को मेरे हाथ में रहने दो। तुम्हारा तो बना नहीं रहे, हम अपना वीडियो बना रहे हैं, ठीक है। अपना बना रहे हैं तो उसमें क्या दिक्कत है? तुम्हारी तब तो हमने करा भी नहीं, और तुम्हारी तब कर भी नहीं तो तुम्हारा तो वैसे भी नहीं आने वाला है। सही बात है नहीं? अरे हमें किनारे बैठे हो धक्का दो ना। नहीं? अच्छा, क्यों? वजह बताओ। सही है, किसके लिए? तुम कौन? नाम बताओ अपना। अरे नाम बता दो। अब्दुल समद है? मुस्करा क्यों नहीं? नाम बताओ, नाम क्या है? अब्दुल समद है, कोई और नाम है? नाम बता दो, हम ही तुम तो हैं, और तो कोई है नहीं। बता दो क्या नाम है? क्या नाम है? अरे उसे मत देखो, तो अपने लिए बना रखे हमने, और बाद में दिखाएंगे फिर तुमको। कोई बाहर है? अरे नहीं है, मन कर दोगे क्या? हम कर दें मन? दरवाजे हम बंद कर दें? अच्छा, कर दे। अरे ये लो, कर दिया, दरवाज़ा बंद कर दिया, ठीक है। अब बताओ, अब तो नाम बता दो। यह नाम हम कुछ भी नहीं है। बिना नाम के? नाम नहीं चलता तुम्हारे इसमें? नाम तो चलते हैं, हम बच्चों को पढ़ाया करते तो उनके तो नाम थे। अरे बहुत सारे नाम थे, क्या बताए?
एक भैंस तो लगता है उनका। क्या? चुप रहें। हाँ, नाम बताएं। क्या दिमाग कम है मेरा? क्यों कम है? झूठ बोल रहे? चलो अच्छा, झूठ बोल रहे, माना झूठ बोल रहे, झूठ ही बोल रहे हैं। लेकिन तो झूठ उसे कहते हैं जब जिसे कहा जाए और वो समझे सच है, वो झूठ होता है। तो ये मालूम है, तो तुम्हें मालूम है कि हम सही नहीं बोल रहे, तो झूठ नहीं हुआ ये, ठीक है। अब ऐसा करो, तब नाम बता दो अपना। नाम बताने में क्या जा रहा? जो उन्होंने बताया था नाम सही बताया था, अब्दुल समद गलत बताया था। सही नाम बताओ क्या है? नहीं बताओ क्यों? हम लोगों की दोस्ती हो गई, और दोस्त का तो पता होना चाहिए नाम वाम है। दोस्त का नाम तो पता होना चाहिए। वो बाद में देखने के लिए है, दिखाने के लिए तुम्हारे। हम अपने ही बना रहे, तुम्हारा फ़ोटो नहीं दे रहे। नहीं दे रहे, देखो ना, नहीं देखोगे तो आ जाएगा। तो इधर से देख लो, ऐसे करिए, मेरे ही द्वार आइए, है मेरी फ़ोटो आएगा। और ऐसे सामने है कैमरा, इधर होता है, ये होता है तो सामने वाला लेगा, और इधर होता है तो पीछे वाला लेगा। इतना तुम्हें तो मालूम ही है। तुम टीवी भी चला लेते हो, ये और एसी भी शायद चला लेते हो, तो इतना भी मालूम है कैमरे, मोबाइल के बारे में। क्या मॉडर्न टेक्नोलॉजी है तो इसके बारे में नहीं पता होगा? टीवी से तो पुरानी ही है, करीब करीब नए नए वाले टीवी से। तो बताइए, चुप हो जाए। चुप होने से क्या मिलेगा? अरे एक बार मुंह खोल के दिखा दोबारा से। बहुत हम डरते थोड़े रहते, मुंह फाड़ो आँख फाड़ो, नहीं डरते। किससे डरते हैं मालूम है? किससे डरते हैं? नहीं। मुसलमान किससे डरते हैं? नहीं, अल्लाह से डरते हैं। किससे डरते हैं? अल्लाह से डरते हैं, अपने गुनाहों की वजह से। ठीक है, तो ये असर नहीं करने वाला। भला पकड़ लो, मेरा कुछ नहीं हो जाएगा। कुछ भी कर लो, कुछ भी कर लो। और हमारी तुम्हारी दोस्ती हो चुकी है, ये भी ध्यान रखो। हाँ, दोस्ती में गला दबाया जाएगा मेरा, दबा दो। बताओ, बता दो, मुंह खोलो। अच्छा, अरे अरे, बेहोश नहीं होना, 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 बेहोश नहीं होना। अरे अरे अरे, गिर जाओगी। अरे अरे अरे, गिर जाओगे। बीच में आ जाओ, बीच में बेड पे बीच में आ जाओ। क्या बात, मुस्कुराया क्यों जा रहा है? मुस्कुराया क्यों जा रहा है? ये बात करो ना हमसे, कोई एक बात करो ना, ऐसे दोस्ती होती है। कोई बात करो, नाम बताओ। नाम नहीं बताना है, पता बताओ। पता भी नहीं बताना है तो कुछ और बात करो, कोई एक बात तो करो ना। क्या नहीं अच्छा लगता? अच्छा ये बताओ। बोलो, क्या करें हम अच्छा तुम्हारे लिए, ये बताओ। हमने सुना है कि हड्डियाँ पसंद होती हैं, हड्डियों का नहीं, ये सुना तुमने यही है, तो गलत बताते हैं। हड्डी कोयला सुना है कुछ ऐसा। तो क्या खाते हो? क्या पसंद होता है? इंसानों का मतलब जिंदा इंसानों की हड्डी है? अब क्या हो रहा है? ये क्या हो रहा है? क्या ये? अरे सीधे बैठो, पीछे गिर जाओगे यार, पीछे गिर जाओ, पीछे गिर जाओगे, पीछे गिर जाओगे। अब ऐसा करो, कुछ बोल दो हमसे, एक बात तो बोल दो। मुस्कुराने से क्या होता है? सिर्फ हम, अब मुँह खुल गया तुम्हारा, वैसे ताकत लगाओ तब भी नहीं खुलता है, मोड भी बंद कर लेते हो। और खाओगे भुट्टा और दें? नहीं, अच्छा नहीं था है?
तुम्हारे दांत भी कमज़ोर हैं इसलिए। बोल दो तो कुछ जो तुम्हारे दिमाग में आ रहा है वो बोल दो। नहीं, एक तो तुम्हारे दिमाग में जा रहा है कि हम पागल हैं, ठीक है, वो तो बात मान ली, चलो। दूसरी बात क्या आ रही दिमाग में? चुप रहे हम, शांति, चुपचाप, खामोशी पसंद है तुम्हें हमेशा। तो खामोश रखते कहाँ, कभी तुम बेहोश हो जाते हो, कभी तुम सांस रोक देते हो, कभी तुम जरा चले तो सांस फूल जाती है, सांस रुक जाती है, गला बंद हो जाता है, चोक कर देते हो, और कभी सर में बहुत दर्द हो जाता है। तो ये खामोशी है ये। अरे अरे आप अपने हाथ को क्यों मार रहे हो? मारो, दोबारा मारो। अच्छा, मारो मारो। नहीं, इसे मारने से क्या मिलेगा? पहली बात तो तुम्हारे धीरे धीरे मारा जा रहा है, सोचते इससे मिलेगा क्या ये बताओ? मतलब जोर से मारा जा रहा है, चलो इससे क्या फ़ायदा मिलेगा? बोलो। हम तो पकड़े हुए हैं तुम्हारा हाथ, हम तो हाथ तुम्हारा पकड़े हो, तो दूसरे हाथ से क्यों छुटा रहे हो? क्यों? अरे कल भी तुमने एक नई स्टाइल शुरू करी, ये खामोशी है, इसे खामोशी कहते हैं, इसे खामोशी कहते हैं। तुम्हें खामोशी पसंद है, तो अभी तुम झूठ बोल लो। अब बोलो, झूठ बोला नहीं बोला? हम झूठ बोल रहे थे, हम तो मजाक कर रहे थे। अब तुम इधर मेरी तरफ हाथ कर रहे हो मारने के लिए। जो मारो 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 मारो, कैमरे में भी आ जाएगा। हम कौन है तुम्हारे? मेरी तरफ हाथ उठाया जाएगा? नहीं उठाया जाएगा। क्यों? क्यों नहीं उठाया जाएगा मेरी तरफ हाथ? क्यों? क्यों नहीं उठाया जाएगा बताओ? अरे वीडियो चल रहा। नहीं ऐसे तुम बताओ, वैसे कोई बात नहीं है, रोने वोने कोई बात नहीं। तुम जो बात है वो बताओ। तुमसे पूछ रहे हैं हम, अब तो समझ से हैं। ये नाम पूछा, फिर मार के क्या मतलब है? खामोशी पसंद है तुम्हें? ये खामोशी होगी, आवाज़ होगी इससे तो। खामोशी पसंद है, मतलब हम चुप रहें, मेरा बोलना बुरा लगता है, और दोस्ती करी हमसे और मेरा बोलना बुरा लगता है। नहीं मारो यार, ऐसे मारोगे तो मालूम क्या समझेंगे? हर कोई तो समझेंगे नहीं तुम्हारे पर, मतलब कोई है वो समझेगी पागल हो गई तुम। पागल समझेंगे तुमको, पागल समझेंगे नहीं, पागल समझेंगे। और इससे मिलेगा क्या ये बताओ? अगर तुम इसमें बार बार ऐसे करके हाथ मारा जा रहा है, तो इसे हाथ मारने से फ़ायदा क्या है ये बताओ? हाथ मारने से कोई फ़ायदा होगा? हैं? हाथ मारने से भी फिर हाथ नीचे ले जाया जा रहा है, क्या वजह क्या है? क्यों हाथ ये ले? नहीं, ऐसे पीटने से क्या बात है? खामोशी हो जाएगी, इसमें खामोशी पसंद है? हैं? तुम्हें खामोशी पसंद है? अब दो तुम्हारी दूसरी फीलिंग आ रही, अब तुम्हें रोना आ रहा है। ये बेहोश होके गिर गए। चलो पैर सीधे कर लो।